तो आज का दिन है हम लोगों का शटर बनाने का। तो ये देखिए, ये जो प्रोफाइल है उसको सीधा किया जा रहा है और सीधा करने के बाद इसको एक बार एक करके फंसाया जाएगा। और इसमें इसका जो कट ऑफ है जिसमें फंसाया जाता है वो थोड़ा अच्छा था, इसके कारण इसको पूरा नहीं किया गया, फिर उसको दबाया नहीं गया। इसी में काम हो गया। तो इसको घुसा के पूरा देख के नापी के बराबर करने रहे ताकि अनुमान हो जाए कि कितना प्रोफाइल इसमें फिट करना पड़ेगा। तो वहीं बैठा के नाप लेंगे। उसके बाद ये देखिए प्रोफाइल बन के पूरा रेडी हो गया। इधर से लॉक बन रहा है नीचे का, जिसमें लॉक होगा, उठाएगा एंगल मार के, लॉक मार के इसमें पूरा देंगे। ये देखिए इधर पूरा इसको सजा लिया गया। अब इसमें पूरा वेल्डिंग मार दिया जाए, क्योंकि भाई वेल्डिंग नहीं मारोगे तो सिर्फ टाँका मारने से कुछ देर के लिए सही होगा, लेकिन वेल्डिंग पूरा मार दोगे तो फिर ये छूटेगा ही नहीं। तो वेल्डिंग मार देने के बाद इसमें लॉक को फंसा। ये है पूरा गाइड जो रेडी हो चुका है और ये है उसका बेस जिसमें लॉक होगा। ठीक है, ये लॉक कट के रेडी हो गया है। और यहाँ है जिसमें स्प्रिंग फंसाया जाएगा और ये है हैंडल, इसमें पकड़ के उठाया लगाया जाएगा। और फिर यहाँ दिखाते हैं आप लोगों को, ये रहा शटर का स्प्रिंग। तो आप लोगों को दिखाएंगे सेट करके ये पूरा स्ट्रक्चर। या घर में ही बना ले रहे हैं, बस जाके वहाँ पे पूरा फिट कर देंगे। तो शटर बने हो गया था 15 दिन। अब आज देखिए शटर पूरा जा रहा है, आज होगा जाम। तो हम लोग देखिए पूरा अपना इंस्ट्रूमेंट लेके, इक्विपमेंट लेके जा रहे हैं शटर जाम करने के लिए, मतलब शटर झुलाने के लिए, ताकि फिर क्या कि हम लोग का शाम को बाराती है भाई, तो बाराती भी जाना है। तो आज सुबह हम लोग झुला लेंगे दोनों मिल के। अगर नहीं झुलाएंगे तो भाई फिर बाराती कैसे जाएंगे। और ये देखिए आगे ये सबको भारी लग रहा था तो सुविधा नहीं बन रहा था, तो ये लोग बोल रहा है कि हमको बांस चाहिए, बांस ला रहा है, बांस से लेके जाएंगे पूरा। तब तक हम लोग निकल दिए हैं। ये देखिए ये है पूरा शटर का गार्ड बना हुआ है। ये मेरा दोनों भाई देखिए पहुंच गए हैं बाल कटवाने के लिए, बाराती जगह पूरा हीरो बन के। देख लीजिए ये है राहुल बाबा। और यहाँ हम लोग को झुलाना है शटर। ये पूरा शटर देखिए खोल के लॉक प्लेट ये हम लोग मार दिए हैं और इसको अंदर से घुसाना है। देखिए कितना मेहनत उठा के यार, पूरा परेशानी से छोटा हो जा रहे थे, जगह जगह बड़ा हो रहा था पूरा कंधा में। फर्स्ट टाइम हम कर रहे थे क्योंकि हमको तो आदत नहीं था। आदत है मेरा भाई का और उसी के साथ हम भी कर रहे हैं, तो हटा नहीं पा रहे थे, छोटा हो जा रहे थे, तो किसी तरह तिरा मिरा के कर रहे हैं। तो इसमें थोड़ा बच उच जा रहा था तो हो नहीं रहा था। इधर से बाबू टिंकू मामू पकड़ दिया है कि पकड़ देना, चलो हेल्प हो जा रहा था हम लोग का भी। अब ये देखिए कितना मस्त। अब इसको फिर से उठा के लगाएंगे। तो आप लोग देखते रहिए, बने रहिए वीडियो में कैसे होगा। नहीं एक बार बाबू लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब फॉलो हर चीज़ एकदम दबा के ठोंक के कीजिए, एकदम कोई दो दाई नहीं इसमें। तो चलिए आप लोग वीडियो में बने रहे, वीडियो के देखिए शटर को कैसे लगाएंगे। ठीक है।